हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हो? आपका अपना चैनल एमएम मेडिसिन में आपका स्वागत है। मैं आपका दोस्त मोनू मलिक लेकर हाजिर हूँ एक नई वीडियो। दोस्तों, जैसा आप सबको पता है कि सर्दियों का मौसम है, तो हमने आपसे वादा किया था कि हम सर्दी से बचने वाली मेडिसिन के बारे में आपको बताते रहेंगे। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, हमारे चैनल को लाइक शेयर कमेंट्स करना बिल्कुल न भूलें और जो सब्सक्राइब का निशान है उसको अवश्य दबाएं, ताकि आप हमारी जो भी लेटेस्ट वीडियो है उसको आप सबसे पहले पहुंचें, और जो घंटी का निशान है उसको दबाएं ताकि आपको हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। आप उसको देख करके अच्छी तरह से इस्तेमाल करें और अपने आप को और अपने घर परिवार को स्वस्थ रख सकें। दोस्तों, इसी के साथ हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, आज हम आपको एक हर्बल कफ सिरप के बारे में बताएंगे जिसका नाम डाबर हनी टच है। दोस्तों, जैसे कि आप देख पा रहे हैं, डाबर हनी टच आयुर्वेदिक औषधि है। बहुत ही ज़बरदस्त इसका रिजल्ट है। इसमें किस प्रकार से इसका सेवन करना है, इसमें क्या क्या साल्ट है जिससे बनी है, किस प्रकार से इसका सेवन की विधि करना है, क्या इसका प्राइस है, इन सभी बिंदुओं पर हम विस्तार से बात करेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं ये सिरप किस प्रकार की खांसी के लिए है। दोस्तों, अगर आपको कैसी भी खांसी है, सूखी खांसी है या गीली खांसी है, या फिर आपको बार बार जो धसका बोलते हैं जिसको बार बार खांसी उठती है, उसके लिए है, तो बहुत ही ज़बरदस्त हर्बल खांसी औषधि की बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। दोस्तों, इसमें तुलसी है, मुलहटी है, बनफस है, तो इसमें हनी भी, शहद भी है। दोस्तों, इसमें शहद है, तुलसी है, मुलहटी है, सूट है और बनफस है। दोस्तों, बहुत ही आयुर्वेदिक औषधि और आयुर्वेदिक टॉनिक है। बहुत ही ज़बरदस्त इसका रिजल्ट है। दोस्तों, इसका किस प्रकार से सेवन करना है बात कर लेते हैं। इसका सेवन अगर बच्चा है तो उसको एक जो चाय की छोटी चम्मच है उसकी हाफ चम्मच यानी कि आधी चम्मच का इस्तेमाल करना है, और 3 से 4 घंटे के बाद आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, गुनगुने पानी के साथ इसका इस्तेमाल करें। खाना खाने के बाद इसका इस्तेमाल करें, खाना खाने से पहले इसका इस्तेमाल न करें। दोस्तों, बहुत ही बेहतरीन और अच्छा टॉनिक है ये। और अगर बड़ों की बात करती है तो बड़े जो चाय की चम्मच है, 2 चम्मच गुनगुने पानी के साथ मिला करके इसका सेवन कर सकते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही अच्छा टॉनिक है डाबर का। दोस्तों, आप इसको एक बार ऐसे लें। बहुत सी सिरप ऐसी आती है कि आपको लेते ही आपको निंद्रा का एहसास होने लगता है, क्योंकि उसमें अल्कोहल की मात्रा होती है। और जो ये डाबर की हर्बल आयुर्वेदिक मेडिसिन है दोस्तों, इसमें अल्कोहल ना मात्र बिल्कुल समाप्त 0% है, तो आपको इसको लेने के बाद नींद नहीं आएगी। तो इससे ये भी लाभ है और बहुत ही अच्छा, क्योंकि इसका साइड इफ़ेक्ट कुछ नहीं है, क्योंकि ये आयुर्वेदिक है। तो आप इसको बेझिझक होकर के एक बार इसका इस्तेमाल करें। अगर आपको खांसी है तो खांसी के लिए बहुत ही बेहतरीन और अच्छी मेडिसिन है। दोस्तों, डाबर की मान्यता प्राप्त कंपनी द्वारा निर्मित है। आप इसका सेवन एक बार अवश्य करें। और दोस्तों, सर्दियों से बचने के लिए मेरी फिर से विनती है कि आप अधिक से अधिक कपड़े पहने और अपने आप को और अपने घर परिवार को स्वस्थ रख सके। इसी के साथ धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।